अगर अचानक से मेहमान आ जाएं या कम वक्त में तैयार होने वाले फिट से डिज़र्ट की क्रेविंग हो रही हो तो ट्राई दिस सुपर मॉइस्ट चॉकलेट केक इन माइक्रोवेव, वो भी जस्ट अंडर 15 मिनट्स। रेसिपी बहुत ही सिंपल है। एक बोल में ड्राई इंग्रेडिएंट्स लेंगे, सेंटर में वेल क्रिएट करेंगे और उसके अंदर वेट इंग्रेडिएंट्स शामिल कर दें। ड्राई इंग्रेडिएंट्स को ग्रेजुअली वेट इंग्रेडिएंट्स के साथ मिक्स करते जाएंगे। लास्टली चॉकलेट फ्लेवर को बूस्ट करने के लिए हम इसमें कॉफी मिक्सचर ऐड कर देंगे। रीस्ट पैन में ट्रांसफर करें और माइक्रोवेव कर दें 6 to 7 मिनट्स के लिए ऑन हीटिंग मोड। ये ज़बरदस्त सा मॉइस्ट केक रेडी है। अब हम इसके लिए चॉकलेट गनाश रेडी करेंगे, जो कि सिंपल मिल्क चॉकलेट और हॉट व्हिपिंग क्रीम है। केक पर पोर कर दें और ज़बरदस्त सा मॉइस्ट मेल्ट इन माउथ चॉकलेट केक एंजॉय करें जस्ट अंडर 15 मिनट्स। डू ट्राई इट एंड लेट मी नो इन द कमेंट्स दैट हाउ इट टर्न्ड आउट। डोंट फॉरगेट टू लाइक एंड फॉलो। बाय बाय।